माशाल्लाह। जी सर की लै रहे हो? कैसा है? ठीक है, खट्टा मीठा नहीं यार ठीक नहीं है, खराब हो जाना मैं मिठा जाके। नहीं, उधर ठंडा करके खा लेंगे, हमने कौन सा बहुत दूर जाना। केले पड़े हैं, केले टमाटर वगैरह भी लगे हुए हैं ना, यहाँ पे चावल वगैरह नहीं लगे, टमाटर वगैरह लगे, सब्जियाँ वगैरह। चावल ऊपर उधर लिपा में ही लगता है, उस साइड लगता है, इस साइड चावल वगैरह नहीं लगता। हाँ, मछली वगैरह क्या आपने कल बाइक देखी थी ना, वो इस तरफ है। भाई मैं जागदा पिया सी, सुता नहीं। इतनी सी ट्रैकिंग करनी थी अपने हाथ पे। फिर होते हैं, चलो गड्डी रोकी, मैं गड्डी नहीं जेड़ा सब तो अगे लगा वाले ब्रेक ला वही सुनाओ। आखिरकार पहुंच चुके हैं। गुजर साहब
मियां साहब की एनर्जी खत्म हो गई है। हाँ जी सर कैसा फील हो रहा है आपको हाइकिंग करते हुए? सर बस बुरे हाल फीलिंग सारी बाद जी दसांगे, लेकिन यार व्यूज देखनिया माशाल्लाह। कश्मीर तो वाकई ब्यूटी ऑफ कश्मीर। ब्यूटी ऑफ कश्मीर है, कहते हैं जन्नत है, लेकिन आज देख लिया। क्या कर रहे हो? थोड़ा और सामने बिल्डिंग नजर आ रही है। हाँ जी तीन। हाँ जी इन्ना भी अगे हो फिर पौड़ियाँ उतरनी है। सेल्फी लेनी है ये दोनों भी सारे की चलो चलो पीछे गड्डी ला के आते आ तो बस खवाली करनी रोकने फिर इधर नहीं सी आना। गड्डी को पहना गड्डी भी कराया है तो भाई मैं से साह ही निकल गया पूरा। भाई देखा तो पहुंच किस तरह गया ऊपर। आखिरकार मियां हसन अपनी मंजिल पर पहुंच चुके हैं। 7 मिनट क्यों नहीं गए थे? लग जाने ना। माशाल्लाह रास्ता तो मुश्किल है, लेकिन मुश्किल रास्ता के बाद जो नज़ारा देखने को मिलता है, इससे सारी थकावट ख़त्म हो जाती है।
पता नहीं मुझे क्या फैमिलीज भी आई हुई हैं काफ़ी ज़्यादा। एहसन साहब पिछले 3 घंटे की ड्राइविंग के बाद जैसे ही ये आबशार के करीब आ गए हैं तो यकीन माने सारी थकावट जो है वो ख़त्म हो गई है। ये देखिए आप माशाल्लाह। सारी गिनती करोगी नहीं सीढ़ी यार तो बोला तो जितनी है सारी सीढ़ी गिनती करनी पड़ रहा है, गिनती करनी है। हाँ ये वीडियो बहुत बता रहा हूँ। यार मैंने कितने का बताया था ये नहीं। हाँ यार तो ਉਹਦਾ ਨਾ ਉਹਦੇ ਫੋਨ ਦਾ ਹੈ